हेलो बच्चों, ये देखो कितने सारे टॉय। और चलो इनसे हम टॉयज खरीदते हैं। चलो इस ट्रक की रेट पूछते हैं क्या है। वाह, ये देखो, ये तो इसकी 5 रुपये बता रहा है। चलो हम इसको चला के देखते हैं। ओके ओके, वाह। ओ डुगु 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 डुगु, ये देखो, ओ ये तो नीचे गिर गया। 1 2 3, वाह। चलो अब इनसे हम और Amazing! खरीदते हैं, देखते हैं ये क्या है। वाह, देखो कितना सुंदर ट्रैक्टर है ये तो। चलो इस ट्रैक्टर को भी हम इनसे पूछते हैं क्या रेट है। ओ इसकी तो ये 10 रुपये रेट बता रहे हैं। चलो ओके, चलो इसे हम रोड पे चलाते हैं। वाह, ये देखो ट्रैक्टर भी नीचे गया। 1 2 3 1, ये भी गिर गया। वाह, और हम देखते हैं हमें इनके पास क्या मिलता है। वाह, ये देखो कितनी सुंदर जीप है। वेरी नाइस, ये तो बहुत सुंदर जीप है। ओके, चलो इसे भी हम रोड पे चलाते हैं। बच्चों, वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, चैनल को जल्दी करो। फिर हम इनसे और खिलौने खरीदेंगे। वाह, ये देखो रेड कलर। ओ ये तो कितनी तेज जा रही है। चलो और देखते हैं क्या है। वाह, ये देखो रेड कलर का डंपर, कितना सुंदर डंपर है। ओके ओके, चलो आप भी इस पे रोड पे चलो। वाह, ये देखो टकरा गया। ये तो बहुत फास्ट चलता है। और देखते हैं क्या है। ये देखो, ये ट्रैक्टर खरीदा हमने इनसे। इस ट्रैक्टर को चलाते हैं। वाह, ये देखो कितनी तेज जा रहा है। वेरी नाइस, ये टकरा गया। अरे वाह दोस्तों, ये देखो कितने सुंदर कार है, रेसिंग कार। चलो इस रेसिंग कार को हम ऐसे गिराते हैं। 1 2 3, वाह, ये भी गया नीचे। ओके, और ये क्या है, जेसीबी। चलो ये तो खड्डा खोदेगी नीचे जाके। इसको भी हम पुल के ऊपर चढ़ाते हैं। वाह, और आप भी चलो। वाह, वेरी नाइस। ओ आगे तो रास्ता जाम हो गया। चलो अब हम क्या करते हैं, अब हम इनको हटाते हैं एक एक करके। ये धक्का गया। वाह, सब तो गिर चुके हैं नीचे। चलो अब हम जेसीबी को रखते हैं इधर, और इस ट्रैक्टर को रखते हैं इधर। वाह, ओ ये देखो दोनों लड़ाई कर रहे हैं आपस में। चलो आप इनको हम इस ट्रक के ऊपर बिठाते हैं। ओके, वाह, वेरी नाइस, कितनी कलरफुल लाइट है इनके अंदर, देखो। अब हम इस ट्रक को इनके आगे छोड़ के आएंगे। चलो चलो चलो, वाह, वेरी गुड, इधर खड़े हो। और ये देखो कितने सारे एनिमल हैं। चलो इन एनिमल को हम लोड करते हैं गाड़ी में, पटरियों के ऊपर ले जाएंगे, पुल के ऊपर। वाह, ओके, ये देखो, वाह, एक तो गिर गया एनिमल। चलो इनको हम ऊपर लेते हैं, इसके ऊपर और घेरते हैं। 1 2 3, वाह, ये देखो सब गिर गए। अरे वाह, ये देखो, ये तो आगे जा रहा है। चलो आगे चलो, इससे हम खुदाई करेंगे नीचे जाके। चलो खुदाई करो, आप इधर खुदाई करो, इधर देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये देखो मट्टी में खुदाई कर रहा है बच्चों। वाह, वेरी नाइस। ओके, ये देखो हमें इसमें क्या मिला खुदाई करने पे। अरे ये तो कुछ ब्लैक कलर जैसा है, ये तो हेलीकॉप्टर है। वाह, वेरी नाइस। चलो आप इधर आओ। 1, इसको इधर रखते हैं अपन। ओके, और खुदाई करते हैं, इससे देखते हैं हमें क्या मिलता है। चलो जेसीबी खुदाई करो। वाह, ये तो बहुत जोर लगा रही जेसीबी, इसके अंदर तो कुछ दबा हुआ है। वाह, ये देखो, ये तो रेसिंग कार है, कितनी अच्छी रेसिंग कार। बच्चों, वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। फिर हम और आगे खुदाई करते हैं, हमें बहुत कुछ मिलेगा यहाँ पे। ओके, आप इधर आओ और देखते हैं। वाह, और देखते हैं हमें यहाँ पे क्या मिलता है। और खुदाई करो। वाह, ये देखो, ये तो लॉइन है, कितना सुंदर लॉइन है। चलो इसे हम क्लीन करते हैं, और फिर इसको भी हम वहाँ पे रखते हैं गुड्डे के बगल में। आप इधर आओ लॉइन। और चलो जैसी भी और खुदाई करेगी। ये देखो यहाँ पे खुदाई करते हैं। ओके, ये देखो खुदाई हुई, और इसमें देखो क्या चक्का घूम रहा है अंदर। और ये क्या है बच्चों, जल्दी बताओ इसके अंदर क्या है। ये देखो, ये तो साइकिल निकला, फोल्डिंग साइकिल है ये तो। वाह, ओके, चलो हम इसको रखते हैं यहाँ पे इधर। तो आपको इसको कम क्लीन करते हैं और इसको रखते हैं इधर, और जेसीबी से और खड्डा खोदते हैं, और हमें कुछ मिलेगा यहाँ पे। और देखते हैं हमें यहाँ पे क्या मिलेगा। जेसीबी जल्दी जल्दी खड्डा खोदो, जल्दी जल्दी खड्डा खोदो। वाह, ओके, वेरी नाइस। इसने देखो खोद दिया, और ये निकला है ऑटो, कितना सुंदर ऑटो निकला है। चलो इस ऑटो को हम क्लीन करते हैं, और उसके बाद रखते हैं क्लीन करने के बाद इसको इधर। ओके, आप इधर रुको। वाह, और चलो हम जेसीबी को इधर। अरे वाह बच्चों, ये देखो पुल के से ट्रेन कितनी तेज जा रहा है। वाह, और ये क्या है, ओई, अरे ये तो एलिफेंट है। एलिफेंट को पटरी पार करनी है। ये देखो बीच में अटक गया। ओ ये देखो, नो,
इसने इसको ट्रेन को टक्कर मार दिया, ट्रेन ने देखो एलिफेंट की लग गई। चलो एलिफेंट आप इधर रुको। और ये क्या है, लॉइन, वाह वेरी गुड। चलो लॉइन आप भी पटरी पार करो, लेकिन देखो ये लॉइन भी इस पटरी में उलझ जाएगा। अरे नहीं नहीं लॉइन आप आगे मत जाओ, नहीं आपको टक्कर लग जाएगी। ये देखो लॉइन इधर रुक गया। ओके हम इसको यहाँ पे रखते हैं ऐसे। और देखो पटरी, ओ ट्रेन में देखो लॉइन को खींच ले गया। अरे नो, इसको कहाँ ले जा रहे हो आप, इसको नहीं रोको। वाह, और ये देखो जेसीबी खुदाई कर रही है। ओके जेसीबी देखो ट्रक को भर रही है, इसको फुल भर देगी जेसीबी। वाह वेरी नाइस, कितनी सुंदर तरीके से भर रही है। देखो अब हम ट्रक को आगे लेके जाते हैं, इसमें मट्टी भर चुके बहुत ज़्यादा। ओ नो, ये तो यहाँ पे फंस चुका है। चलो इसे हम निकालते हैं ट्रैक्टर से। ट्रैक्टर को ऊपर लाना पड़ेगा पहले हमें। चलो ट्रैक्टर आप ऊपर आओ। वाह ये देखो ट्रैक्टर ऊपर चढ़ेगा। बच्चों वीडियो को लाइक करो, जल्दी लाइक करो, फिर हम इसको डंपर को निकालेंगे यहाँ से। ओके चलो आप इधर आओ, ट्रैक्टर इसको निकालो, इसकी हेल्प करो, ये फंस चुका है यहाँ पे। चलो वाह ये देखो इसको निकाल रहा है ट्रैक्टर, तो देखो जोर लगा रहा है ट्रैक्टर, कितने अच्छे से इसको निकाल रहा है। वाह ये देखो इसको निकाल दिया ट्रैक्टर ने। वाह ओके वाह वेरी गुड, ट्रैक्टर ने निकाल दिया। बच्चों वीडियो को लाइक करो, चलो आगे चलो, आप आगे चलो, आप वहाँ से निकल गए, ट्रैक्टर ने आपकी हेल्प करी है। चलो आप इधर आओ। ओके आप देखो हमारा ट्रैक्टर भी फंस चुका है यहाँ पे। नहीं नहीं ट्रैक्टर तो निकल चुका है। वाह ट्रैक्टर को यहाँ पे रखते हैं हम ऐसे। और ये क्या है बेबी, वाह कितना सुंदर बेबी है। चलो बेबी आप यहाँ से नीचे गिर जाओ, 1 2 3। ओके वाह ये देखो नीचे गिर गया। चलो बेबी आप थोड़ा सा आगे चलो, और आप इधर रुको, और आप इसके गुड्डे के बगल में बैठो, जेसीबी हमारा खड्डा खोदेगी। और चलो जेसीबी को हम यहाँ से निकालते हैं। चलो जेसीबी आप रोड से नीचे उतरो। ओके वाह ये देखो जेसीबी फंस चुका है। अब हम इस टैंक की मदद लेंगे और इस टैंक से जेसीबी को निकलवाएंगे हमारे को। देखो टैंक ने इसको निकाल दिया। ओके वाह वंडरफुल, इसने देखो इसको निकाल दिया, वेरी नाइस। चलो इस ट्रैक्टर से हम इन जानवरों को खींचते हैं। ओ वाह देखो कितने सारे जानवर है इसमें तो, और ये ट्रैक्टर इसको खींच रहा है। ट्रैक्टर इनको आराम से उतारना, नहीं तो सारे जानवर गिर जाएंगे नीचे जाके। वाह ये देखो ट्रैक्टर ने इनको नीचे उतार दिया है। आप ट्रैक्टर इनको आगे लेके जा रहा। वाह लेकिन आगे तो टैंक खड़ा हुआ है। टैंक आप हटो यहाँ से, जल्दी हटो। जेसीबी आप भी हटो, क्योंकि एनिमल पीछे से आ रहे हैं, वरना उनको लग जाएगी। ये देखो वाह ओके, ये देखो हमारा ट्रैक्टर इनको खींच रहा है। बच्चों कितने अच्छे से ट्रैक्टर इनको खींच रहा है एनिमल्स को। और सारे एनिमल्स बताओ नीचे उतरेंगे या नहीं उतरेंगे ये। और देखो ये धीरे धीरे उतर रहे हैं। ओ नो नहीं उतर पाए, तो गिर गए सारे। ओ ये क्या है, ये तो अमेरिकन मैन है। अमेरिकन मैन साइकिल चलाएगा। ओके रेड कलर की साइकिल अमेरिकन मैन चला रहा है, लेकिन आप नीचे गिर जाओगे। ये देखो वाह वेरी गुड, ये तो गिर गया।